रिपेयर के लिए पोखरा जा रहा था, उड़ते ही क्रैश हो गया। यही काठमांडू में? यार तो बहुत सैड न्यूज़ है तो, यार अल्लाह रहम करे, जो लोग जख्मी हैं उनको सेहत दे अल्लाह ताला। 1 बज गया, बाकी सब मिल गए। पायलट बच गया है। बचा यार, तो बहुत बहुत बुरा हुआ है।